अस्सलामुअलैकुम सारे दे भरावां दे की हाल ने। मशीन की बाडी गलन की वजह तो इतना का फ्रेम लावांगे अज। बाडी कट्टी है 31 इंची, थले एंगल ला के टायर लावांगे। तो ये फ्रेम तैयार हो चुका मशीन का। इसका साइज चेक करते हैं। 22 2 सूत्र और दूसरी तरफ हमारा 22 5 सूत्र। ये हमारा फ्रेम तैयार हो चुका है। इसको लगाते हैं।